You are watching Maulana Anees Bilgrami. Please subscribe. Also, don't forget to like, comment and share. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم اور آپ اس مجلس میں جس اہم عنوان کو سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں وہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا وہ نکاح ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس وقت منعقد ہوا جب سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک صرف 6 سال کی تھی. رخصتی اس وقت ہوئی جب صدیق کائنات سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک 9 سال کی ہو گئی. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہمارے پیارے نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی زوج محترمہ ہیں اور نبی علیہ السلام کی جتنی ازواج مطہرات ہیں ان سب کے لیے قرآن میں یہ وضاحت اور صراحت موجود ہے کہ نبی علیہ السلام کی تمام ازواج مطہرات آپ کی ساری بیویاں یہ ایمان والوں کی مائیں ہیں. ایک حقیقت ہے کہ دنیا میں جتنے مذاہب ہیں ہر مذہب کا کوئی نہ کوئی بانی ہر مذہب کا کوئی نہ کوئی رہنما ہوتا ہے. اس دھرم اور اس مذہب کے ماننے والے اپنے مذہب کے بانی اپنے مذہب کے رہبر اپنے مذہب کے رہنما کا بھرپور احترام کرتے ہیں. پھر دنیا میں جتنے مذاہب ہیں اور جتنے بھی دھرم ہیں ہر مذہب اور ہر دھرم کے جو رہبر اور رہنما ہوتے ہیں ان کی جو شریک حیات ہوتی ہیں ان کی جو پتنیاں ہوتی ہیں ان کی جو بیویاں ہوتی ہیں وہ بھی اس مذہب کے ماننے والوں کے نزدیک بے پناہ قابل احترام ہوتی ہیں. ایک آدمی اگر شری رام چندر جی سے عقیدت و محبت رکھتا ہے ان کے مذہب کا پیروکار ہے تو یقیناً وہ ان کی شریک حیات سیتا جی کو اپنی ماں کے عنوان سے تسلیم کرے گا اور ان کی زبانوں پہ یہ جملہ رہتا بھی ہے سیتا ماں ہونا چاہیے. ایسا جب آپ نے کسی کو اپنا مذہبی رہنما مان ہی لیا ہے تو اس کے احترام کے ساتھ ساتھ اس کی بیوی اس کی شریک حیات اس کی پتنی کا احترام کرنا بھی ضروری ہو جائے گا. اگر کوئی برہما پر ایمان رکھتا ہے اگر کوئی وشنو کو شیو کو دل کی گہرائیوں سے تسلیم کرتا ہے تو پھر اس کی مذہبی ذمہ داری ہوگی کہ وہ سرسوتی جی کو لکشمی جی کو پاروتی جی کا بھی پورا احترام کرے ان کو عزت دے اپنے نزدیک کیونکہ وہ جن کی بیویاں ہیں وہ ان کو اپنے لیے بہت قابل احترام سمجھتا ہے اس کے نزدیک وہ شخصیات بڑی محترم ہیں. اسی کے ساتھ ساتھ ہر مذہب کے متبع اور ہر دھرم کے پیروکار کی یہ تمنا بھی ہوتی ہے
कि मैं अपने जिस मजहबी रहनुमा का एहतराम करता हूं मेरे उस मजहबी रहनुमा की शान में कोई गुस्ताखी ना करे, ये उसकी दिली तमन्ना होती है। कोई उस धर्म को माने या ना माने वो मौजू अलग है, लेकिन वो जिस मजहब को मानने वाला है, जिस शख्स को वो अपना मजहबी रहनुमा तस्लीम करता है, तो उसकी तमन्ना है कि मेरे मजहबी रहनुमा की शान में दुनिया का कोई इंसान गुस्ताखी न करे, और ये उसका राइट है, ये उसका हक है, गलत नहीं है उसकी सोच। ऐसे ही उसकी तमन्ना होती है कि मेरे मजहबी रहनुमा की पत्नी के बारे में भी कोई गलत अल्फाज इस्तेमाल ना करे। वो हमारे मजहब को माने या ना माने, दुनिया का कोई इंसान किसी भी मजहब का मानने वाला हो वो एक अलग मैटर है, लेकिन मेरे मजहबी रहनुमा की पत्नी, मेरे मजहबी रहनुमा की शरीक हयात, मेरे मजहबी रहनुमा की बीवी की शान में कोई गुस्ताखी न करे, हक बजानिब है वो शख्स, कोई भी मजहब हो उसका। तो फिर ईमान वालों का भी यह हक बनता है, उनका फरीजा यह है कि वो अपने नबी को अपनी जान से ज्यादा अजीज रखें, उनका फरीजा यह है कि वो अपने नबी की बीवियों को अपनी मां तस्लीम करें। النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم, नबी ईमान वालों के नजदीक उनकी जानों से ज्यादा अजीज हैं। وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ, नबी की बीवियां ईमान वालों की माएं हैं। मजहबी हक भी हमें और आपको मिला हुआ है जैसे औरों को मिला है, औरों का भी मजहबी हक है कि वो अपने मजहबी रहनुमा और उसकी बीवी और उसकी पत्नी के बारे में न गुस्ताखी करे न गुस्ताखी सुने। तो हमारा और आपका भी और दुनिया के तमाम ईमान वालों का ये मजहबी हक है कि हम अपने नबी की शान में न गुस्ताखी कर सकते हैं, न सुन सकते हैं, न उसे बर्दाश्त कर सकते हैं। हम अपने नबी अलैहिस्सलाम की जो अजवाज मुताहरात हैं, जो आप अलैहिस्सलाम की बीवियां हैं, न उनकी शान में गुस्ताखी करेंगे, न सुनेंगे, न बर्दाश्त करेंगे, ये हमारा भी मजहबी हक है। अगर दुनिया के तमाम लोग, दुनिया के तमाम इंसान मिलकर अपने अपने मजहब के उसूलों पर आ जाएं, कोई झगड़ा नहीं। मजहब तो इंसानी हुकूक की अदायगी के लिए, सुकून की जिंदगी गुजारने के लिए, समाज और मुआशरे में हम आहंगी बरपा रखने के लिए, बड़ों का एहतराम, छोटों पर शफकत करने के लिए इंसान किसी मजहब को अपनाता है। हर मजहब की बुनियादी तालीमात बहुत अच्छी हैं। हम किसी भी मजहबी रहनुमा की पत्नी, किसी के भी मजहबी रहनुमा की बीवी के बारे में कोई गुस्ताखी भरा लफ्ज इस्तेमाल करना पसंद ही नहीं करते। जो जिसके नजदीक मोहतरम है उसका एहतराम करे। हम किसी की मजहबी रहनुमा की बीवी के बारे में कोई गलत बयानी, बदजबानी, मलामती अंदाज कभी इख्तियार नहीं कर सकते। जो उनकी हकीकतें हैं वो उनको मुबारक। हम अपने नबी अलैहिस्सलाम की जो अजवाज मुताहरात हैं उनको अपनी मां समझते हैं, यह हमारा मजहबी फरीजा है। लिहाजा हम अपनी माओं के बारे में किसी भी शख्स की तरफ से बदजबानी, बदकलामी, मलामती अंदाज, तकलीफ देह तर्ज गुफ्तगू बर्दाश्त ही नहीं कर सकते। अपनी मां के बारे में कौन कोई किसी की गलत बात को बर्दाश्त करेगा। अहादीस सहीहा से साबित है, बुखारी शरीफ में उसकी बड़ी वजाहत और सराहत मौजूद है, और वो वजाहत और सराहत किसी और की जबानी नहीं, सय्यदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की जबानी मजकूर है। नबी अलैहिस्सलाम ने जब मुझसे निकाह किया तो मेरी उम्र 6 साल की थी, और जब मेरी रुख्सती हुई
जब मैं नबी अलैहिस्सलाम के हरम में गई तो मेरी उम्र 9 साल की थी। यह हकीकत है, हमें दिल से तस्लीम है। और हमारी जिस किताब में ये बात मजकूर है उसमें जिन जिन वास्तों से ये रिवायत आई है, जितने रावी हैं, हर रावी की जिंदगी तारीखी है। मालूम है कि इस बात को नकल करने वाला कब पैदा हुआ, उसका बाप कौन है, उसने किससे इल्म हासिल किया, उसकी बात मानी जा सकती है या नहीं, ये शख्स काबिले एतिमाद है या नहीं। इतने मोतबर लोगों से ये बात बुखारी तक पहुंची है, हमें इससे कब इनकार हो सकता है। तारीखी हकीकत है जिसे हम तस्लीम करते हैं और उसकी तस्लीम करने में हमें कोई आर नहीं, कोई शर्मिंदगी नहीं। अगर ऐसा ही होता तो इस हदीस को ही बुखारी और जितनी अहादीस की किताबों में मौजूद है निकाल देते कि नबी की शान में इससे गुस्ताखी हो जाएगी, निकाल सकते थे ना, निकालते तो जब इसमें गुस्ताखी का कोई पहलू होता। इसमें तो हकीकत की तर्जमानी है, उम्मत के फायदे का तस्किरा है। सय्यदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 6 साल की उम्र में हुआ था, हकीकत है, मानते हैं हम। रुखसती कब हुई थी, 9 साल की उम्र में। क्या उस जमाने में इसका रिवाज था इतनी छोटी छोटी लड़कियों का निकाह कर देना और 9 साल की उम्र में रुखसती कर देना? क्या उस जमाने में समाज और मुआशरे में इसका रिवाज था? क्या उस जमाने के लोग इतनी उम्र की लड़की का निकाह कर दिया करते थे? जी हां, बिल्कुल कर दिया करते थे। उस जमाने में ऐसे कॉलेज, ऐसी तालीम गाहें नहीं हुआ करती थी कि तालीम के लिए बच्ची को उसकी उम्र की हदबंदी की जाए और ये बताया जाए कि अभी इसका निकाह मत करना, अभी इसकी तालीम बाकी है, अभी इसका कोर्स बाकी है। उस जमाने में इस अंदाज की तालीम हासिल करने का कोई रिवाज नहीं था। वहां बुनियाद थी कि जब कोई लड़की नफ्सियाती तौर पे, जहनी तौर पे, फिजिकली तौर पे निकाह के काबिल हो जाए तो बड़े खानदान, शरीफ खानदानों के नजदीक ये बड़ी इज्जत वाला काम होता था कि फौरन उसकी शादी कर दी जाए। ये उस जमाने की शराफत की निशानी थी। शरीफ खानदान, अजीम खानदान, मुअज्जज खानदान उस जमाने में जो होते थे, वो अपनी बेटियों को जब देखते कि वो बालिग हो गईं, जिस्मानी तौर पे वो निकाह के काबिल हो गईं, तो फिर वो ताखिर नहीं करते थे, निकाह कर दिया करते थे, रुखसती भी कर देते थे। और अगर निकाह कर दिया फिजिकली तौर पे, जिस्मानी तौर पे, नफ्सियाती और जहनी तौर पे अभी वो बच्ची बालिग नहीं हुई और रुखसती के काबिल नहीं हुई, तो निकाह करके उस बच्ची को अपने घर में रखते थे और जैसे ही मां को मालूम होता कि मेरी बच्ची अब रुखसती के काबिल हो गई है, तो मां फिर उसका बाप अपनी जिम्मेदारी पर उस लड़की को उसके शौहर के यहां पहुंचा दिया करते थे। यह उस जमाने के शरीफ खानदानों का सिस्टम था। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का जब निकाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ 6 साल की उम्र में, तो क्या उस जमाने में किसी भी एक मुखालिफ ने, किसी भी एक दुश्मन ने इस निकाह पर अंगुश नुमाई की, किसी ने उंगली उठाई? हमारे नबी अलैहिस्सलाम के इन 11 निकाहों में से सिर्फ एक निकाह पे उंगली उठाई गई थी। इसका मतलब समाज जिंदा था, उन लोगों ने एतराज किया, एक निकाह पर एतराज किया, और वो निकाह है ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का। दो ज़ैनब हैं हमारी माएं, एक ज़ैनब बिन्त जहश
जब इनका निकाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ तो पूरे समाज में, पूरे माशरे में एक मुखालफत का तूफान बरपा हो गया, जो आप पर ईमान नहीं लाए थे, हंगामा खड़ा कर दिया। अगर हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का निकाह समाजी नुक्ते नजर से उस जमाने के मुआशरे के उनवान से गलत होता तो समाज इस निकाह पर भी तूफान खड़ा कर देता। हजरत ज़ैनब बिन्त जहश के निकाह पे क्या तूफान बदतमीजी खड़ा किया था दुश्मनान इस्लाम ने। नबी अलैहिस्सलाम ने अपने एक गुलाम को अपना मुंह बोला बेटा बना लिया था। उस गुलाम का नाम है ज़ैद बिन हारिसा। ईमान भी लाए रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनको आपने अपना मुंह बोला बेटा बना लिया। आप अलैहिस्सलाम ने उनका निकाह हजरत ज़ैद का ज़ैनब बिन्त जहश से कर दिया। ये आपकी फूफी जात बहन भी होती थी, तो ज़ैनब बिन्त जहश का निकाह किससे हो गया? हजरत ज़ैद बिन हारिसा से। वो निकाह हो गया तो जरूरी नहीं कि हर निकाह में खुशगवारी बाकी रहे, और वो वक्त आ ही गया कि हजरत ज़ैद बिन हारिसा ने अपनी बीवी हजरत ज़ैनब बिन्त जहश रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को तलाक दे दी। इद्दत गुजर गई, ज़ैनब बिन्त जहश का निकाह अल्लाह ने अपने नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर दिया। ज़ैनब बिन्त जहश को इस निकाह पे बड़ा फख्र था कि तमाम अज़वाज मुताहरात का निकाह फर्श पे हुआ है और मेरा निकाह हमारे नबी से अर्श पे हुआ है। अल्लाह का निजाम, जैसे ये निकाह हुआ नबी अलैहिस्सलाम ने लोगों को बताया कि ज़ैनब बिन्त जहश से मेरा निकाह अल्लाह ने कर दिया है। खलबली मच गई मुखालिफीन में, दुश्मनों ने इसको मौजू बना लिया, नबी की शान में गुस्ताखी का हथकंडा उनको मिल गया। ये प्रोपेगंडा करना शुरू कर दिया कि देखो इन्होंने अपनी बहू से शादी कर ली, अपनी बहू से निकाह कर लिया। मुखालिफीन को मौका मिला, उन्होंने मुखालफत की, फिर कुरान ने जवाब दिया मा काना मुहम्मद अबा अहदिन मिन रिजालिकुम। ये बात क्यों कह रहे हो कि नबी ने अपने बेटे की बीवी से निकाह कर लिया? नबी तुम में से मर्दों में से किसी के बाप ही नहीं है। मर्द इनका जो बच्चा पैदा हुआ वो बचपन में ही अल्लाह को प्यारा हो गया। हद रुजूलियत तक, मर्द बनने तक यानी बालिग होने तक इनका कोई बच्चा जिंदा ही नहीं रहा। जब नबी अलैहिस्सलाम के साहबजादगान में से कोई साहबजादे बालिग होने तक पहुंचे ही नहीं तो उनके निकाह का कोई मैटर ही नहीं। मुखालफत हुई। ये मैंने आपको एक नक्शा दिखाया है कि हमारे नबी उस समाज में रह रहे थे कि अगर आपके इस दिवाजी माहौल में, इस दिवाजी जिंदगी में उनको कुछ गलत नजर आया तो खामोश नहीं बैठे, उसको मौजू बनाया, उसको उछाला। फिर ये बात अलग है कि कुरान ने उसका जवाब दिया। अगर आपने ये बात समझ ली तो फिर तलाश करो उस समाज को अब से 1450 साल पहले के मुआशरे को, जब हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 साल की आयशा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा से निकाह किया था, समाज में किसी ने आवाज उठाई? मुआशरे में किसी ने इश्काल किया कि ये क्या कर दिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि 6 साल की बच्ची से निकाह कर लिया? आवाज नहीं उठी। क्यों नहीं उठी? वहां इसका रिवाज था, वहां इसका माहौल था। उस समाज, उस माशरे के लोग इससे भी कम उम्र की लड़की का निकाह कर दिया करते थे। तो समाज में जो चीज राइज होती है उस पर एतराज नहीं होता है। जब नबी अलैहिस्सलाम के साथ मदीने मुनव्वरा में हिजरत के बाद हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रुख्सती हुई 9 साल की उम्र में, तो क्या वहां किसी ने आवाज उठाई कि 9 साल की बच्ची को रुख्सत कर लिया? अगर आवाज उठी हो तो दिखाओ। जिन किताबों में
6 साल और 9 साल की उम्र में निकाह और रुखसती का तज़किरा है, और जिन सही किताबों में ज़ैनब बिन्त जहश से निकाह के नतीजे में दुश्मनों की बकवास का तस्किरा है, उन किताबों में हजरत आयशा से निकाह पर भी कोई ना कोई तबसरा होना चाहिए था। तस्किरा तो जब होता जब कोई तबसरा होता, किताबों में जिक्र तो जब होता जब हमारे नबी अलैहिस्सलाम के इस निकाह को कोई गलत समझता, अंगुश नुमाई तो जब होती जब कोई भी एक शख्स हमारे नबी अलैहिस्सलाम और हजरत आयशा के इस निकाह को नाजायज ठहराता। सय्यदा आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा का ये निकाह समाजी एतबार से, मुआशरती एतबार से, कवानीन फितरत के एतबार से, फिजिकली तौर पे हर उनवान से ठीक था, जब ही किसी ने कोई अंगुश नुमाई नहीं की और किसी ने उंगली नहीं उठाई, किसी ने इस पर कोई एतराज नहीं किया। एतराज कब से शुरू हुआ ये बुनियाद है समझने की। 20वीं सदी के आगाज तक यानी 1200 साल तक तकरीबन इसको किसी ने मौजू बहस नहीं बनाया। अंग्रेज जो हमारे नबी अलैहिस्सलाम की सीरत पढ़ते इसीलिए थे कि उसमें खामियां निकालें, हमारे उलमा ने उसका जवाब दिया है 20वीं सदी के आगाज तक किसी ने मेरे मुस्तफा के इस निकाह पर अंगुश नुमाई नहीं की, किसी को कोई एतराज नहीं। एतराज क्यों नहीं ये समझना पड़ेगा। एतराज यूं नहीं कि हर इलाका हर खित्ता उसके अपने नशो नुमा के निजाम अलग अलग होते हैं, किसी इलाके में उम्दा गिजाओं के नतीजे में लड़का हो या लड़की जल्दी बालिग हो जाते हैं, गिजाएं भी उम्दा हैं और इलाका भी ऐसा है नशो नुमा जल्दी हो गई, 25 साल के हो गए शादी के काबिल नहीं और 30 साल हो गए जब भी शादी के काबिल नहीं, उम्र बुनियाद नहीं है इसको अपने जहनों में बसा लीजिए। निकाह के लिए उम्र बुनियाद नहीं है, निकाह के लिए जिस्मानी तौर पे सेहतमंद होना जरूरी है, निकाह के लिए बालिग होना जरूरी है। जो 25 साल के होते हैं जरूरी है कि वो निकाह के काबिल हो, अगर वो जिस्मानी तौर पे तैयार नहीं है फिजिकली तौर पे तैयार नहीं है तो क्या 25 साल में हर हाल में उनका निकाह कर दिया जाएगा? नहीं किया जाता। वो खुद मना कर देता है कि मैं हो तो गया हूं 25 साल का, मेरा निकाह मत करना, मुझे इसकी ख्वाहिश ही नहीं। अगर ये ख्वाहिश उससे कम उम्र में पैदा हो जाए तो फिर निकाह करने में क्या दिक्कत है। मौजूदा हालत में हम जिस मुल्क में रह रहे हैं यहां लड़कियों की निकाह की जो उम्र मुतय्यन है अभी कानून में तरमीम करके इजाफा करके अब कितनी उम्र मुतय्यन की गई है 21 साल। क्या अभी चंद साल पहले इसी मुल्क में 18 साल की उम्र मुतय्यन नहीं थी? थी। जब तक यहां की हुकूमत ने यहां के कानून ने 18 साल की उम्र मुतय्यन की थी तो यहां के कानून के लिहाज से 18 साल की उम्र में शादी करना कोई जुर्म नहीं था। जब यहां के कानून ने 21 साल मुतय्यन किए तो 18 साल की उम्र में निकाह करना यहां के कानून के मुताबिक जुर्म बन गया ना, तो क्या इससे पहले सब जुर्म करते रहे? ये यहां का कोई तकाजा है 18 साल उसके बाद एकदम से 21 साल 3 साल का इजाफा हो गया तो ये निकाह को फिजिकली तौर पे तैयार करने के लिए किया गया है कि साहब 18 साल की उम्र में वो निकाह के काबिल नहीं थी लिहाजा हमने 21 साल कर दिए? नहीं, यहां तकाजा कुछ और है। 18 साल से पहले भी क्या यहां निकाह हो जाता था? जी हां, ये एक मुस्तकिल मौजू है कानूनी नुक्ते नजर से। इसी बुनियाद पे सय्यदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा के निकाह पे 1200 साल तक किसी ने कोई एतराज ही नहीं किया क्योंकि वो गलत था ही नहीं। गलत होता तो एतराज जरूर किया जाता।
कोई ऐसा इल्जाम नहीं लगाया कि सेक्स की बुनियाद पर, अपनी शहवत रानी की बुनियाद पर, नऊद बिल्लाह मिन ज़ालिक, उन्होंने इतनी छोटी उम्र की बच्ची से शादी कर ली, क्योंकि उनको भी मालूम था कि 9 साल की उम्र वो होती है जिसमें नफ्सियाती तौर पर, जिस्मानी तौर पर, इलाके की आबो हवा की बुनियाद पर, उसकी नशो नुमा की बुनियाद पर, गिजाओं की बुनियाद पर लड़की 9 साल में रुख्सती के काबिल हो सकती है। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह और दीगर अहले इल्म ने अपनी आंखों देखा हाल बताया है, 21 साल की उम्र है लड़की की, नानी बन गई, 9 साल की उम्र में शादी हुई किसी बच्ची की, हमल ठहरा, 10 साल की हो नहीं पाई कि बेटी पैदा हो गई, और वो बेटी कुछ और आगे बढ़ी, उसकी शादी हो गई जल्दी से, और फिर 9 साल के अंदर अंदर उसकी रुख्सती हुई और उससे बच्ची पैदा हो गई, तो 20-21 साल की उम्र में वो नानी बन गई। क्या दिक्कत है इसमें? ऐसे वाकयात किताबों में भरे पड़े हैं। सहाबे किराम रिज़वानुल्लाही ताला अलैहिम अजमईन के वाकयात भी ऐसे मजकूर हैं कि उन्होंने अपनी बेटियों की शादी 9 साल में की और रुख्सती भी कर दी। ये उस समाज के शरीफ घरानों का मामूल था, बच्ची को बालिग होने के बाद रोकना नहीं है। तो जिस जमाने में ये निकाह हुआ है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, सय्यदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से, उस माहौल में, उस समाज में, उस माशरे में शरीफ खानदानों का काम यह था कि वो बालिग होते ही शादी कर दिया करते थे। अगर ये कोई आयब होता तो नबी अलैहिस्सलाम के निकाह पर बहुत ज्यादा उंगलियां उठती ना। तो मैंने अर्ज किया कि 1200 साल का अरसा गुजर गया और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस निकाह पर कोई एतराज नहीं किया गया। उसके बाद 20वीं सदी के आगाज से कुछ अंग्रेजों ने इसको मौजू बनाया। अब उसको उन्होंने जो पेश किया है वो ऐसे जैसे कोई शहवत का परिस्तार, शहवत का पुजारी किसी मासूम सी बच्ची का रेप कर ले, इस उनवान से उन्होंने हमारे नबी अलैहिस्सलाम के इस निकाह को पेश किया है। यह है इख्तलाफ की बुनियाद, यह है वो चीज जिसे मुसलमान बर्दाश्त नहीं कर पाएगा, न कर रहा है न कर पाएगा। उस मुकद्दस रिश्ते को जो हर जाविये से दुरुस्त है इस लबो लहजा में पेश किया जाएगा। नबी अलैहिस्सलाम की शान में भी गुस्ताखी, और हम सब की मां हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा की शान में भी गुस्ताखी, किस लबो लहजा में इसको बयान कर रहे हो? कोई शख्स अगर इसको इस तरह बयान कर दे किसी मजहब से उसका ताल्लुक हो, जैसा वाकिया हमारी किताबों में मजकूर है, इस वाकिये को उसी अंदाज में हर शख्स को बयान करने की इजाजत है, हमें और आपको बिल्कुल गुस्सा नहीं आएगा। गुस्सा क्यों आएगा? ये तो हमारी किताबों में लिखा हुआ है। हम तो आपकी तारीफ करेंगे कि आपने बुखारी की एक हदीस हिंदुस्तान के बाशिंदों को सुना दी। इस बयान पर किसी मुसलमान को कोई एतराज हो ही नहीं सकता। एतराज लबो लहजा पे है, मलामती अंदाज इख्तियार किया, तकलीफ देह अंदाज इख्तियार किया जिससे मुसलमानों के जज्बात मजरूह हो, वो जबान तुमने इस्तेमाल की। लबो लहजा इतना गंदा कर लिया तुमने कि हकीकत को बिल्कुल तुमने बरअक्स कर दिया। जो हकीकत थी तुमने उसको रेत की शक्ल में पेश कर दिया। इससे है एतराज? फर्क समझ रहे हैं आप? इस हकीकत को कोई भी बयान करे हमें कोई एतराज नहीं, लेकिन अगर उसको तनकीद, तनकीस, तौहीन, गुस्ताखी के अनुमान से कोई बयान करेगा, इल्जाम के तौर पे बयान करेगा, वो बात कैसे बर्दाश्त हो सकती है? लफ्ज मरहम भी है जख्म दिल के लिए और लफ्ज चुभते भी हैं नश्तरों की तरह। क्या है गुफ्तगू का अंदाज? आज एक नई बीमारी ये पैदा हो गई कि वो हमारे नबी अलैहिस्सलाम को उनवान बनाकर डिबेट करते हैं, हमारी मजहबी किताब कुरान को उनवान बनाकर डिबेट करते हैं, मुबाहसा करते हैं, नबी अलैहिस्सलाम की अजवाज मुताहरात को उनवान बनाकर मुबाहसा करते हैं, डिबेट करते हैं, बहुत सारे इस्लामी कवानीन को
कुरानी आयतों को उन्वान बनाकर डिबेट करते हैं ना, जो लोग जाते हैं उनके मद्दे मुकाबिल उन्हें मुबाहसा और डिबेट के उसूल नहीं मालूम। देखिए मैं आपको उसूल बता दूं, किसी के सामने भी उसूली तौर पे अपनी इस बात को रख सके। जब कभी आपसे कोई शख्स हमारे और आपके नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी बात को लेकर एतराज करे, तो आप उनसे कहिए कि ये हमारे मजहबी रहबर और रहनुमा है रहमतुल्लिल आलमीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और मैंने इन पर ईमान कबूल किया है और इन्हीं को हम फॉलो करते हैं, इन्हीं की पैरवी करते हैं। इन पर कोई भी एतराज आप करें आपका हक है, हम उसका जवाब देंगे, लेकिन आप मजहबी आदमी हैं तो आप अपने मजहबी रहबर और मजहबी रहनुमा को भी तो लाइए। हमारे हो गए हमारे नबी, इन पे आप जो एतराज करेंगे हम सुनेंगे उसका जवाब देंगे, लेकिन ये तो एक तरफा गुफ्तगु है। गुफ्तगु जब शुरू होगी, जब आप अपने मजहबी रहनुमा को हमारे नबी के बिलमुकाबिल लाइए, अगर वो बात जिस पे हमारे नबी को उन्वान बनाकर तुम एतराज कर रहे हो, अगर ठीक वही बात तुम्हारे मजहबी रहनुमा में मौजूद है, तो बहस तो अपने आप खत्म हो जाएगी। उसूल समझ में आया? अब होता यह है कि सिर्फ हमारे नबी का तस्किरा, मद्दे मुकाबिल कोई नहीं। उसूली तौर पे ऐसी गुफ्तगू ही गलत है। अगर आपके नबी पर कोई एतराज करता है तो आप कहना कि ठीक है, हमें आपका एतराज सुनना है। एतराज सुनने से वो भागते हैं जिनके पास उसका कोई जवाब नहीं होता। हमारे पास तुम्हारे हर एतराज का जवाब मौजूद है। अब आप अपने मजहबी रहनुमा को लाइए, जिस बात को तुमने हमारे नबी के अंदर पेश करके कमी निकाली है, अगर वही बात तुम्हारे मजहबी रहनुमा में मौजूद है तो बात वहीं खत्म हो जाएगी, कोई गुस्ताखी भी नहीं होगी। लेकिन मैं आपको उसूली बात बता रहा हूं कि जब आपके सामने कोई कुरान को मौजू बनाकर उसकी किसी आयत पर कोई एतराज करे, तो उससे साफ कह दीजिएगा कि हम आपके एतराज को जरूर सुनेंगे, हम तो बैठे इसीलिए हैं, जो एतराज करना है करो। लेकिन गुफ्तगू का आगाज जब ही होगा जब मेरी इस मजहबी किताब के बिलमुकाबिल आप अपनी मजहबी किताब तो लाइए, आप किसे मानते हैं, लाना पड़ेगा आपको, उनसे कहिए। जब वो अपनी मजहबी किताब बता दे मेरी मजहबी किताब ये है, तो फिर अगर उनकी मजहबी किताब में वही कुछ लिखा है जो कुरान में लिखा है, एतराज तो अपने आप खत्म हो जाएगा। न कोई बहस, न कोई मुबाहसा, न किसी की शान में तौहीन और न किसी की शान में तजलीए। कुरान की उन आयतों पर जिनमें जिहाद का तस्किरा है, किताल का तस्किरा है, बहुत से लोगों को एतराज है ना। एतराज करने वाले वो हैं जो गीता को अपनी मजहबी किताब मानते हैं। गीता को जिसने पढ़ लिया, उसके फलसफे को जिसने जान लिया है, अय अर्जुन जब धर्म की हानि होती है और अधर्म बढ़ जाता है तो मैं नेक लोगों की रक्षा करता हूं और अधर्मियों को नष्ट कर देता हूं। श्री कृष्ण जी ने अर्जुन को जो उपदेश दिया है मैदान जंग में, उसी उपदेश का नाम है गीता। आप उसे पढ़ लीजिए, उसमें जंग और किताल पर श्री कृष्ण जी ने किस तरह अर्जुन को उभारा है, जबकि वो लड़ने मरने को तैयार ही नहीं था। सामने उसी के अहिंसा अकरबा थे, तैयार था अर्जुन नहीं। किसने आमादा किया लड़ाई पर, किसने आमादा किया किताल पर? वो जो श्री कृष्ण जी ने जंग का, जिदाल का, किताल का उपदेश दिया है, उसी का नाम गीता है। जिसने गीता को पढ़ लिया वो कुरान की किसी आयते किताल पर एतराज कर ही नहीं सकता, क्योंकि जो यहां लिखा है वही वहां लिखा है, अपने आप झगड़ा खत्म हो जाएगा। चलिए शादी की बात चल रही है तो शादी की बात कर ली जाए। अभी जिन लोगों को आपने बारहा सुना, जो कुछ उन्होंने बयान दिया, गलीज अंदाज में बयान दिया, दुनिया के तमाम ईमान वालों की उन्होंने दिल शिकनी की, सबको तकलीफ पहुंची। जब गुफ्तगू हो रही थी उसी दौरान
हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा पर, उनके निकाह पर, उनकी उम्र पर जब एतराज किया जा रहा था निहायत तजहीक के अंदाज में, तो ये गुफ्तगू वहां पर रोक कर यह कहना चाहिए था, आप किसी धर्म को मानते हैं? अधर्मे तो हो नहीं, जिस मजहब को मानते हो हमें उस मजहब के बारे में मालूम है कि आपके यहां उस मजहब में श्री रामचंद्र जी की बड़ी अजमत है, तो हमें मालूम है कि तुम जिस मजहब को फॉलो करते हो उसमें रामचंद्र जी का बड़ा ऊंचा मकाम है, मानते हो ना उनको? उन्होंने भी शादी की, उन्होंने भी निकाह किया, बस अगर तुम्हें हमारे नबी अलैहिस्सलाम की इस शादी पर, इस निकाह पर एतराज सिर्फ इस वजह से है कि उन्होंने 6 साल की नौ उम्र लड़की से शादी की और 9 साल की उम्र में उनको रुखसत कर लिया, इस पर गुफ्तगू करेंगे, हमारी किताबों में तारीखी शवाहिद के साथ ये हकीकतें लिखी, हम तो मानते हैं इसको, लेकिन अगर यही बात तुम्हारी किताबों में, रामायण में श्री रामचंद्र जी के बारे में या तुम्हारी मां सीता के बारे में निकाह के हवाले से उम्र का तस्किरा इसी जुमरे में मौजूद है, तो गुफ्तगू करने से पहले ही ये गुफ्तगू खत्म हो जाएगी, बहस का कोई मैटर ही नहीं रहेगा। अगर उन्हें सही मालूमात होंगी तो फिर वो यही जवाब देंगे, नेपाल में जनकपुर के राजा जनक की बेटी सीता, जो उनके नजदीक यकीनन बड़ी मुकद्दस हस्ती है, मां सीता से जब निकाह हुआ था श्री रामचंद्र जी का, तो उस वक्त मां सीता की उम्र सिर्फ 6 साल की थी और उसी 6 साल की उम्र में रुखसती भी हो गई थी। ये बयान मेरे हवाले से नहीं, आप इनके हवाले से देखें और सुने, बहस तो अपने आप खत्म हो गई इस गुफ्तगू को सुन लेने के बाद। आपकी जबान ही नहीं, आपका जमीर पुकार उठेगा कि ये तो इख्तिलाफ का कोई मौजू ही नहीं, हम भी बड़े शाइस्ता लफ्जों में इस वाकये को बयान कर देते हैं, क्योंकि उनके मजहबी रहनुमाओं का बयान है कि इतनी उम्र में शादी हुई, तो कोई इख्तिलाफ बाकी बचा? अब जिन लोगों ने सय्यदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में बयान दिया, उनका यह कहना है कि हमने कोई गलत नहीं कहा, हमने वो कहा जो इनकी किताबों में लिखा है। ये बयान आप दे रहे हैं वो कि हमने कुछ गलत नहीं कहा, ये सब कुछ इनकी किताबों में लिखा है, हमारी किताबों में जो लिखा है वो हम तुमसे ज्यादा जानते हैं, हमने उसे छुपाया नहीं। कुरान के बाद जो सबसे सही किताब है इस रूए जमीन पर वो बुखारी शरीफ है, उस बुखारी में सय्यदा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के निकाह की उम्र लिखी है, हमने कब उससे इनकार किया? सादे लबो लहजा में बयान कर दीजिए, दिल आजार लहजा ना हो, शान में गुस्ताखी ना हो, रेत के उनवान से उसको पेश मत करो, सय्यदा आयशा पर जुल्म के उनवान से उसको पेश मत करो। सय्यदा आयशा से हमारे नबी का निकाह ये उम्मत की जरूरत थी जो मेरे मुस्तफा ने पूरी की, हम इस निकाह के ऊपर फख्र करते हैं, उस निकाह के दरिया से उम्मत की जरूरत पूरी हुई है। नबी अलैहिस्सलाम की जो आईनी घरेलू जिंदगी है उसकी तर्जमानी किसी ऐसी खातून के दरिया उम्मत की खवातीन के पास पहुंच जाएं जो खातून बड़ी समझदार हो, बड़ी जहीन व फतीन हो, और उस उम्र में उसको अपने निकाह में लाया जाए जो इल्म हासिल करने के लिए सबसे मौजू तरीन उम्र होती है। अगर मैं आपसे पूछूं किसी के भी बच्चे के लिए सबसे बेहतरीन उम्र इल्म हासिल करने की क्या है, जिसमें वो अपने फ्यूचर को, अपने मुस्तकबिल को रोशन बनाने के लिए फैसला लेता है कि मुझे करना क्या है, जब आप इस उम्र का तज्जिया करेंगे तो 9 साल से लेकर 18 साल तक की ये उम्र बड़ी कीमती है। स्कूलों में,
कॉलेजों में इस उम्र की कितनी अहमियत है। तो नबी अलैहिस्सलाम की जिंदगी में जो आपकी खानगी जिंदगी है, घरेलू जिंदगी है, आयली जिंदगी है, इस दिवाजी जिंदगी है, इसकी तर्जमानी एक मर्द औरतों के सामने नहीं कर सकता। खवातीन के कितने मसाइल ऐसे होते हैं कि वो खातून अपनी जिंदगी का प्राइवेट वो मसला किसी मर्द से पूछ ही नहीं सकती। और भी अज़वाज मुताहरात सब उम्र रसीदा थी जिनसे आपने निकाह किया, जरूरत थी कि एक ऐसी नौजवान लड़की आपके निकाह में आए कि जो ज़हीन, फतीन, निहायत अक्ल वाली, निहायत समझ वाली, मसाइल को समझकर हल करने वाली एक ऐसी खातून आपके निकाह में आए जो नबी अलैहिस्सलाम की आयली जिंदगी को महफूज करके उम्मत तक पहुंचाए। और 9 साल से लेकर 18 साल की जो उम्र होती है ये उलूम के हासिल करने और उसके महफूज रखने के लिए बहुत मोतबर उम्र है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी उनको तालीम दी, उनकी तरबियत की। ऐसी तालीम और ऐसी तरबियत की जरूरत थी इस उम्र की लड़की को ताकि वो उम्मत के लिए, उम्मत की औरतों के लिए एक मिशाले राह और मीनारे नूर बन जाए। नबी अलैहिस्सलाम की अपनी जाती जरूरत नहीं, ये उम्मत की जरूरत थी जिसकी तकमील सय्यदा आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा के दरिया हुई। जब निकाह हुआ था सय्यदा आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र यकीनन 6 साल की थी और उस उम्र में आप नफ्सियाती तौर पे, जिस्मानी तौर पे, ज़हनी तौर पे निकाह के लिए तैयार नहीं हो पाई थी। तो न माँ ने रुख्सत किया न बाप ने। 6 साल की उम्र में जब वो उस काबिल नहीं, उसकी जरूरत तक को वो नहीं जानती है, उसका एहसास तक नहीं है, तो रुख्सती क्यों हो? निकाह हो गया, मुआहदा हो गया। रुख्सती का वाकिया अगर आप अहादीस सहीहा की रोशनी में पढ़ें तो आप दम रह जाएंगे। रुख्सती मेरे मुस्तफा ने नहीं मांगी, इसको नोट कर लीजिए, पहुंचा दीजिए उन लोगों तक जो इस वाकिए को निहायत मकरूह अंदाज में पेश करते हैं। 6 साल की उम्र में निकाह करके आप खामोश हो गए, आपने रुख्सती नहीं मांगी। आपने सिद्दीक अकबर से, जो सय्यदा आयशा के वालिद हैं, उनसे कभी नहीं कहा कि निकाह हो चुका है बेटी रुख्सत करो, मेरे मुस्तफा ने रुख्सती नहीं मांगी। फिर किसने रुख्सत किया? मां ने और बाप ने। बगैर रुख्सती मांगे सय्यदा आयशा को उनकी मां ने और उनके वालिद ने रुख्सत किया है, क्योंकि बेटी के पोशीदा हवाल सबसे पहले मां को मालूम होते हैं, बेटी बताती है अपने हवाल मां को, फिर मां अपने शौहर से, लड़की के बाप से उस मौजू पे डिस्कस करती है, फिर कोई फैसला हो जाता है। नबी अलैहिस्सलाम ने रुख्सती नहीं मांगी, यही आपकी अजमत की दलील है। वो जब उम्मे रोमान जो सय्यदा आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा की मां है, उन्हें मालूम हो ही गया कि मेरी बेटी अब रुख्सती के काबिल हो गई, फिजिकली तौर पे तैयार हो गई। अहादीस में इसका तज़किरा है कि उम्मे रोमान अपनी बेटी आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा की नशो नुमा के लिए आला दर्जे की ग़िज़ाएं दिया करती थी, और हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने जब से खजूर और ककड़ी खानी शुरू की मैं और जल्दी तंदुरुस्त हो गई। वहां की आबो हवा ने खजूर और ककड़ी का खाना बहुत जल्द तंदुरुस्त बना दिया करता था। तो मां को भी ख्याल है कि ग़िज़ाएं अच्छी दी जाएं। 9 साल के होते होते सय्यदा आयशा अब रुख्सती के लिए जिस्मानी तौर पे तैयार हो गई। मां को मालूम हुआ, मां ने अपने शोहर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बताया कि बेटी अब इस काबिल हो गई है कि इसको रुख्सत कर दिया जाए। तब सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और उम्मे रोमान ये अपनी बेटी को लेकर, सय्यदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को लेकर, और दरमियान में वाकया है कि कैसे उनको तैयार किया गया, उम्मे रोमान ने कैसे अपनी बेटी का मुंह धोया और
औरतों ने मदीने में किस तरीके से हजरत आयशा को तैयार किया और फिर रुखसती का अमल वजूद में आया, इस पर किसी ने कोई एतराज नहीं किया। ये 3 साल का इंतजार बता रहा है कि जब तक हजरत आयशा ये तैयार नहीं हो गई थी रुखसती के लिए, तब तक उनकी रुखसती नहीं हुई थी। और जिनका ये कहना है कि हम तो वो बयान करते हैं जो तुम्हारी किताबों में लिखा है, हमारी किताबों में जो लिखा है उसे बयान करो, हमें खुशी होगी, लबो लहजा सही हो, एतराज की कोई शक्ल नहीं होनी चाहिए। इसी में एक बात और बहुत तवज्जो से सुनिएगा, वो आयत है आयत तखयीर। जब खैबर फतेह हो गया तो बड़ी फरावानी हो गई ईमान वालों के पास मदीने मुनव्वरा में, तो अजवाज मुताहरात ने ये सोचा कि इतना सारा माल आया और सब में तकसीम कर दिया गया, तो क्यों ना हम सब मिलकर नबी से दरख्वास्त करें कि इतना सारा माल आया सब में तकसीम किया गया, हमें भी कुछ मिलना चाहिए। तो सब अज़वाज मुताहरात जमा हुई और जमा होकर अपने शोहर नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंची और अपना मुतालबा रखा कि जब इतना सारा माल बतौर गनीमत के आया और इतनी पैदावार अब यहां आ रही है तो इसमें हमारा भी हिस्सा होना चाहिए। उस घर में जहां फक्र मजबूरी नहीं इख्तियारी हो, खुदा करे आप ये जुमला समझ लें, जहां फक्र मजबूरी नहीं इख्तियारी हो, मेरे मुस्तफा चाहते तो आपके साथ ओहद पहाड़ सोना बन के चलता, लेकिन आपने फक्र को पसंद किया। हमारे नबी अलैहिस्सलाम के घर में कभी भी 2 वक्त का खाना नहीं बना, वहां फक्र इख्तियारी था, जो आता था वो आप बांट देते थे, अपने घर में कुछ नहीं रखते थे। जिस घर में ये फक्र इख्तियारी हो, मजबूरी के दर्जे की चीज ना हो, वहां इस बात की गुंजाइश कैसे हो सकती है कि बहुत सारा माल आया है तो तुम्हें भी दे दिया जाए। जब उन्होंने मुतालबा रखा तो अल्लाह ताला ने अपने नबी से कुछ कहलवाया है, वो तवज्जो से सुनिए, उसमें इन तमाम एतराजात का जवाब मौजूद है। कुरान के हवाले से अर्ज करता हूं, अल्लाह ताला ने अपने नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि आप अपनी बीवियों से कहिए, अगर तुम दुनिया की जिंदगी और उसकी जीनत की तलबगार हो, दुनिया चाहिए, यहां किसे वो जीनत चाहिए, यहां का माल ज्यादा चाहिए, तो आओ दुनिया दे देंगे तुम्हें, बहुत अच्छे तरीके से नवाज कर तलाक देकर तुमसे अलाहिदगी अख्तियार कर लेंगे। और अगर तुम अल्लाह को, उसके रसूल को और आखिरत को पसंद करती हो तो फिर हम तुम्हें अपने पास रख लेंगे, दुनिया की तलब है तो दुनिया देकर तुम्हें रुखसत कर दिया जाएगा, अल्लाह रसूल चाहिए तो फिर इसी हाल में रहना पड़ेगा जिस हाल में तुमको रखा जा रहा है। अगर सय्यदा आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा पर इन लोगों के बयान के मुताबिक जबरी रेप हो रहा था, छोटी सी उम्र में निकाह करके लाए और उनके ऊपर नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक ज़्यादती हो रही थी, और सय्यदा आयशा निकाह के काबिल नहीं थी और फिर उनको रुखसत करके उनके साथ में ज़्यादती और जुल्म और जबर कराया गया, ये तो बड़ा अच्छा मौका था। सबसे पहले आयशा कहती कि मुझे छुटकारा दो। जब ये तखयीर की आयत नाजिल हुई, क्या चाहती हो फैसला करो, तो सबसे पहले किसी और ने नहीं, खुद सय्यदा आयशा सिद्दीके कायनात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आई और कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे दुनिया नहीं, मुझे तो आप चाहिए, मैं आपके साथ रहूंगी। ये वाकया क्या बता रहा है, उनके साथ में जुल्म हुआ था, उनके साथ में कोई जिंसी ज्यादती हुई थी, उनके साथ में कोई जबर हुआ था। अगर उनके साथ में जिंसी ज्यादती हुई होती तो इस इख्तियार वाली आयत के नुजूल पर सबसे पहले आयशा कहती है कि मुझे अलग करो, हालांकि मामला बरक्स हो गया, सबसे पहले वो आई और कहा कि मुझे दुनिया नहीं, मुझे तो आप चाहिए, मैं आपके साथ रहूंगी। अगला मरहला और तवज्जो से सुनिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा इतनी जल्दी फैसला नहीं लेते, घर जाओ और अपने मां बाप से मशवरा करके आओ।
तुमने फैसला ले लिया इतनी जल्दी, न मां से पूछा न बाप से, जाओ मां बाप से पूछ के आओ, उनसे मशवरा करो, फिर मुझे बताना आकर। अब तो और ज्यादा ढील मिली, कोई जबर कोई जुल्म कोई ज्यादती होती तो इस ढील का पूरा फायदा उठाती, लेकिन जवाब क्या दिया है सिद्दीक़े कायनात सय्यदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने, उन्होंने कहा कि आपके साथ रहने के बारे में न मैं अपने बाप से मशवरा जरूरी समझती हूं, न अपनी मां से मशवरा जरूरी समझती हूं, मुझे खुद इतनी समझ है कि मुझे आपके साथ रहना है कि नहीं रहना है। आप सय्यदा आयशा के अकवाल पढ़िए, वो नबी से जब मुखातिब होती थी गुफ्तगू करती थी तो वो कहती हैं या रसूल अल्लाह मेरे मां बाप आप पर कुर्बान हो, मेरे मां बाप आप पर कुर्बान हो। जिस पर ज्यादती की गई वो भी जिनसी ज्यादती, ये जुल्म और जबर जिसके साथ में किया गया हो, जिसका रेप किया गया हो नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक, वो अपने मां बाप को उसके ऊपर कुर्बान करने की बातें करेगी। सय्यदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने नबी अलैहिस्सलाम के साथ में जो जिंदगी गुजारी है वो बड़ी खुशगवार है। इसी हिस्से को आप इस हवाले से समझ सकते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम का जब विसाल हुआ तो उनकी उम्र महज 18 साल की थी। सय्यदा आयशा की उम्र कितनी थी? 18 साल की। 9 साल नहीं है आपके साथ रुखसत होने के बाद, फिर आपका विसाल हो गया और आप अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद 48 साल तक और बकैद हयात रही सय्यदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। वो तवज्जो से सुनिएगा इस पॉइंट को, नबी अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद जो पहले खलीफा बने हैं पूरी इस्लामी ममलिकत जिनके हाथ में आई है वो कौन है? सय्यदा आयशा के वालिद गरामी है, कोई और नहीं है, है ना। फर्ज कीजिए फर्ज, ताकि इन बकवास करने वालों की बोलतियां बंद हो जाएं, इनकी जबानों पर ताले लग जाएं, ये इस हकीकत से रुशनास हो जाएं। अगर नबी अलैहिस्सलाम ने नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक सुम्मा नऊज बिल्लाह हजार मरतबा नऊज बिल्लाह पढ़ के बात अर्ज कर रहा हूं, अगर खुदा न खास्ता सय्यदा आयशा के साथ में कोई जिनसी ज्यादती होती जिसको ये रेप से मुतारफ करा रहे हैं नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक, तो जब नबी का इंतकाल हो गया अब तो कोई गिरफ्त करने वाला नहीं रहा, अब तो कोई डर नहीं रहा, अब तो खौफ नहीं रहा, उनके विसाल के बाद कोई और नहीं सिद्दीक़े कायनात सय्यदा आयशा के वालिद ग्रामी हाकिम वक्त बने हैं, तख्त खिलाफत पर जलवागर हुए हैं, इतनी बड़ी इस्लामी सल्तनत के अकेले जिम्मेदार बने हैं, खलीफा बने हैं। नबी के इंतकाल के बाद आयशा सिद्दीका अपने किसी एक तकलीफ का तस्किरा तो कर देती, मैं उनकी जिंदगी में बोल नहीं सकती थी, उनकी हयात में कुछ कहने से मजबूर थी। आज उनका इंतकाल हो गया, आज वो दुनिया से चले गए। अब तुम्हें हकीकत बताती हूं, यही होता है समाज में, यही होता है मुआशरे में, किसी को दबाकर आप कब तक रख सकेंगे? जब तक दबाएंगे वो दबी रहेगी, और जब ये बंधन टूटेंगे तो उसकी जबान खुलेगी, एक एक हकीकत को बताएगी, हर राज से वो पर्दा उठाएगी। आप अपने हिंदुस्तान के केसेस पढ़िए, कोई लड़की किसी के दबाव में थी, जब तक दबी रही तो दबी रही, और जैसे उसको निकलने का मौका मिला फिर उसने ये नहीं देखा कि ये धर्म गुरु है या कौन है, जो थे सारे राजों से पर्दा उठा के उस लड़की ने उनको जेल की सलाखों के पीछे डलवाया कि नहीं। अगर फर्ज कीजिए कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 साल तक उनके साथ में जबर करते रहे, ज्यादती करते रहे, तब तो मौका मिल गया है, दुनिया से तो जा चुके हैं वो, सिर्फ 9 साल के बाद चले गए, दुनिया से रुखसत हो गए, बाप हाकिम वक्त है। अब तो अपने शौहर के खिलाफ कोई एक बयान दे देती, अपनी किसी तकलीफ का कोई तस्किरा तो कर देती, नबी की जानिब से होने वाली किसी ज्यादती को बयान कर देती, मामला बरक्स है। नबी के विसाल के बाद अपने नबी की तालीमात को आम करने में सिद्दीक़े कायनात का सबसे बड़ा हिस्सा बन जाता है, उस दीन को आगे बढ़ाने के लिए पूरे मिशन के साथ में आगे बढ़ रही हैं सय्यदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। ये सच है, मर्दों में
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے زیادہ کسی نے اپنے رسول کی حدیثوں کو نقل نہیں کیا، یہ ایک سچائی ہے۔ تو یہ بھی ایک سچائی ہے کہ عورتوں میں ازواج مطہرات میں بھی صدیق کائنات حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے زیادہ نبی کی حدیثوں کو کسی نے بیان نہیں کیا۔ 2210 مرفوع احادیث جو نبی سے آپ نے لی امت تک پہنچائیں، تعداد کتنی ہے؟ 2210۔ اتنی حدیثیں کسی خاتون سے مروی نہیں ہیں۔ اگر نبی ان کے ساتھ میں زیادتی کرتے تو ان کا مشن یہ ہوتا کہ نبی کے دین کو زیر زمین دفن کر دو۔ یہ ظالم نبی کا دین ہے، یہ قاتل نبی کا دین ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ یہ شہوت پرست نبی کا دین ہے، ختم کر دو، مٹا دو دین کو۔ لیکن وہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو اپنے شوہر نبی آخر الزمان کے وصال کے بعد ان کے دین کو، ان کے مشن کو، ان کی تحریک کو آگے بڑھانے میں حصہ لے رہی ہیں۔ اس کا مطلب یہ نکلا کہ وہ 9 سالہ زندگی بڑی خوشگوار تھی۔ ان دلائل اور شواہد کے ساتھ میں اتریے میدان میں۔ ہمارا کوئی غیر مسلم بھائی ہے، اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، کوئی غیر مسلم بہن ہے، وہ کنفیوز ہو گئی ہے، تو اس کو سمجھانا ہمارا اور آپ کا مذہبی فریضہ ہے۔ کریں گے کوشش؟ لڑائی جھگڑا، بدتمیزی کی کوئی زبان استعمال کر رہا ہے تو آپ کو دعوتی زبان استعمال کرنی ہے۔ کون سی زبان استعمال کرنی ہے؟ دعوتی۔ آپ دائیانہ صفات اپنے اندر پیدا کیجئے، آپ نبی کے دین کے ترجمان ہیں۔ ہمارے نبی کے زمانے میں مخالفین طرح طرح کی بکواسیں کرتے تھے اور ہمارے نبی ان کے اوپر سلامتی کے پھول چھڑکتے تھے، سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دعائیں دیں۔ ہم اور آپ اسی نبی کے ترجمان ہیں، اسی نبی کے دین کو اپنایا ہے۔ ہمارے نبی پہ اگر کوئی ان کی شان میں گستاخی کرتا ہے، اس کو ہر زاویے سے سمجھانے کی کوشش کریں، احتجاج آپ کا حق ہے وہ بھی کریں، لیکن کوئی بے تکی بات نہ کریں۔ یہاں کسی بنیاد پہ زبان کاٹنے کی اجازت نہیں ہے، نہ گردن کاٹنے کی اجازت ہے، ایسے بیانات سے پرہیز کریں۔ آپ ان کو سمجھانے کی کوشش کریں اور آپ یقین جانیے ایسے غیر مسلم بھائیوں کو، ایسی غیر مسلم بہنوں کو اگر ہم ان حقائق کے ساتھ میں سمجھائیں تو خود آپ کے مذہب میں اتنے دلائل اور شواہد موجود ہیں، آپ ان کے ذریعہ سے ان کو آسانی کے ساتھ میں سمجھا سکتے ہیں۔